दिल्ली डूब रही है। जी हाँ दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि दिल्ली में यमुना का जलस्तर खतरे के निशान से ऊपर हो गया है और इसी वजह से यमुना के आसपास वाले इलाकों के साथ साथ अब कुछ रिहायशी इलाके जैसे सिविल लाइंस, कश्मीरी गेट जैसी जगहों पर जल भराव हो गया है। ऐसे में यह मुद्दा अब राजनीतिक बन गया है, जहाँ एक तरफ दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल इसका जिम्मा हरियाणा और हिमाचल पर थोप रहे हैं, वहीं दूसरी तरफ कुछ राजनीतिक पार्टियां इसको केजरीवाल की नाकामी बता रही हैं। पर सच तो यह है कि दिल्ली की जनता घबराई हुई है। इसके बारे में आपकी क्या राय है, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और चैनल को सब्सक्राइब करें।